अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। आज मैं आपको बताऊँगा कि जब हमें छींक आती है तो हमें क्या पढ़ना चाहिए। सबसे पहले आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल के आइकन को क्लिक करें ताकि मेरी जितनी भी वीडियोस हैं वो आप तक बआसानी पहुंच सकें। तो मैं आपको बता रहा था कि जब हमें छींक आती है तो हमें क्या पढ़ना चाहिए। जैसे हमें छींक आती है तो हमें अल्हम्दुलिल्लाह पढ़ना चाहिए। अगर आपके हमारे साथ कोई बैठा है वो हमारी छींक को सुन रहा है, उसको यरहमुकल्लाह पढ़ना चाहिए। फिर वो जो छींक लेने वाला है उसको इसके जवाब में यहदीकुमुल्लाह व युस्लिहु बालकुम पढ़ना चाहिए।